आज मैं बनाने जा रही हूँ सूप। एनी को सर्दी कोल्ड हो गया है तो उन्होंने बोला मुझे सूप पीना है। ये कैप्सिकम है, ये अनियन है और ये बीट है। ये थोड़ा मैं लहसुन डालूँगी, ये थोड़ा अदरक और हरी मिर्च। और मैं बनाने जा रही हूँ सूप। वेजिटेबल को हम अच्छे से सॉटे करेंगे बटर डाल के, और मैं वेजिटेबल स्टॉक यहाँ से लेंगे अनियन, और इस पॉइंट पे हम थोड़ा सा डालेंगे कॉर्नफ्लावर, और फिर हम इसको अच्छे से स्टर करेंगे। और मैंने इधर तोड़ के लाया था अपने गार्डन से अनियन, तो मैं इसको डाल के फिर दिखाती हूँ। ये बन गया मेरा मंचाओ सूप। इसमें से हम डालेंगे डेकोरेट करने के लिए स्प्रिंग अनियन, और ये रहा मंचाओ सूप।